जब से मैं अतालक हूँ अल्लाहकाम में हराम सूरत तफसीर में हसी सैयदिना मुहम्मदिन वाला आलिही व असहाबिही अजमाइन। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना मुहम्मदिन वाला आलि सैयदिना मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम फिल आलमीन इन्नका हमीदुम मजीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَّا يَعْلَمُونَ। قَالَ الْمُؤَلِّفُ وَالْمُفَسِّرُ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال يقول تعالى لنبيه صلوات الله وسلامه عليه وإن أحد من المشركين الذين أمرتك بقتالهم وأحللت لك استباحة نفوسهم وأموالهم استأجرك أي استأمنك فأجبه إلى طلبته حتى يسمع كلام الله القرآن تقرأه عليه وتذكر له شيئا من أمر الدين تقيم به عليه حجة الله ثم أبلغ مأمنه أي وهو آمن مستمر الأمان حتى يرجع إلى بلاده وداره ومأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون أي إنما شرعنا أمان مثل هؤلاء ليعلموا دين الله وتنتشر دعوة الله في عباده। अब अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सलावातुल्लाहि व सलामुल्लाहि अलैहि को फरमाया है कि अगर इन मुशरिकीन में से जिनके लिए हमने आपको हुक्म दिया कि मुशरिकीन से किताल करें फ़क्तुलुल मुशरिकीन हैज़ वजदतुहुम और उनका किताल आपके लिए हमने हलाल कर दिया, लेकिन अगर उनमें से कोई आदमी आपसे पनाह मांगे तो आप उसको पनाह दे दें ताकि उसको मौका मिले और वो अल्लाह का कुरान सुने हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह और उस पर कुरान पढ़ा जाए और उसको याद दिलाया जाए कि अल्लाह के दीन के अहकाम क्या हैं ताकि अल्लाह की हुज्जत जो है वो पूरी हो जाए। अल्लाह किसी कौम को भी किसी फ़र्द को भी अजाब नहीं देते जब तक हुज्जत तमाम ना हो जाए। वमा कुन्ना मुअज़्ज़बीन हत्ता नबअसा रसूला अल्लाह किसी कौम पर अजाब नहीं भेजते जब तक के पैगंबर भेजेंगे किताबें उतारेंगे पैगंबरों को मौजज़ात देंगे पैगंबर उनको अल्लाह के रास्ते की तरफ बुलाएँगे हुज्जत जो बराहीन देंगे ताकि हुज्जत तमाम हो जाए। कोई ये ना कह सके कि मा जाअना मिन नज़ीर हमें तो कोई डराने वाला आया ही नहीं। तो इसलिए इसी तरह अगर कोई बंदा यानी पनाह मांगता है कि जी मुझे पनाह दे दें तो आप उसको पनाह दे दें और उसको कुरान सुनाएं, क्योंकि कुरान का एक तासीर है, कुरान अल्लाह का कलाम है। शर्त ये है कि पढ़ने वाले की नीयत भी खालिस हो और सुनने वाले की नीयत भी खालिस हो। तो कुरान अल्लाह की रहमत से बिल्कुल दिलों के बदलने वाली चीज़ है। ये तो एक ऐसा नुस्खा है जो हुदन है, रहमत है, शिफा है। अमराज़ ज़ाहरी के लिए भी शिफा है और अमराज़ बातनी के लिए भी शिफा। अब आप खुद देखें, तारीख आपके सामने है
کہ جب حضور کو بھیجا گیا ہے اس وقت عرب کا کیا حال تھا. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ, کھلی گمراہیوں میں پڑے ہوئے تھے, جوا شراب زنا ڈاکہ قتل خون ریزی, یعنی اسی کو وہ اپنی شان سمجھتے تھے. اللہ نے اپنے پیغمبر کو بھیجا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کیا صرف اللہ کی وحی تھی, اللہ کا قرآن تھا. اسی قرآن کے ذریعے ایک ایسا انقلاب آیا کہ پوری دنیا بدل گئی, اور آج تک دنیا اس قسم کا انقلاب پیش ہی نہیں کر سکتی. آپ دیکھیں دنیا میں بڑے بڑے انقلاب آئے ہیں, انقلاب فرانس آیا ہے, انقلاب یونان آیا ہے, اسی طریقے سے یعنی انقلاب آئے ہیں مختلف قسم کے, لیکن وہ کیا تھے, یعنی اقتصادی انقلاب تھا, کہیں معاشی انقلاب تھا, کہیں مزدوروں کو مالک سے لڑایا گیا, کہیں مالک کو مزدوروں سے لڑایا گیا. انقلاب تو اس کا نام ہے نا, جو ڈاکو تھے, جو قاتل تھے, جو ظالم تھے, جو جابر تھے, وہ متقی پرہیزگار بن گئے, اللہ کے بندوں کے محافظ بن گئے. یہ انقلاب سیدنا امیر المومنین حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ, آپ مکے کے لیے تشریف لا رہے تھے, مکے سے قریب جب وادی میں پہنچے تو آپ نے اپنی اونٹنی مبارک کو روکا اور اس سے اترے اور دو رکعت نماز پڑھی اور بے تحاشا رونے لگ گئے. ساتھیوں نے پوچھا کہ امیر المومنین مالا یوگی کا کیا وجہ ہے کہ آپ رونے, فرمایا کہ یہ وہی وادی ہے جہاں میں اونٹ چلایا کرتا تھا, آج میں خلیفۃ المسلمین بن کے گزر رہا ہوں. یہ وہی وادی تو ہے جہاں ہم اونٹ چلایا کرتے. اسی لیے اقبال نے بھی کہا تھا کہ بات کیا تھی کہ نہ روم و ایران سے دبے, چند بے تربیت اونٹوں کے چرانے والے. یہ سارا انقلاب کیسے آیا, اس انقلاب کا ذریعہ محمد مصطفیٰ, اور اس انقلاب کا ذریعہ جو ہے وہ اللہ کا قرآن تھا. یاد رکھیں, اسی لیے علماء نے, امام مالک رحمت اللہ علیہ نے اور اسی طرح دیگر بزرگوں نے بھی یہی فرمایا ہے کہ لن یصلح آخر هذه الامة الا كما صلح به اولها, اب بھی امت کا اگر اصلاح ہو سکتی ہے تو اسی طرح ہوگی جیسے پہلے ہوئی تھی. یعنی اب بھی اصلاح کا ذریعہ اگر ہے تو قرآن, کہ ہر جگہ رجوع القرآن, قرآن کی طرف لوٹ, اور قرآن پڑھنے کے آداب ہیں کہ آدمی باوضو ہو, پاک ہو, اچھی جگہ پہ ہو, کعبے کی طرف رخ ہو, اور پوری توجہ سے, تفکر سے, تدبر سے اللہ کے قرآن کی آیات کو ٹھہر ٹھہر کے, بنا بنا کے, سوار سوار کے پڑھے, تاکہ معلوم ہو کہ ہر آیت جو ہے وہ میرے اندر اتر رہی ہے. ورتل القرآن ترتیلا, یہ جو ہم لوگ پڑھتے ہیں نا جی, نہ آگے کا پتہ ہے نہ پیچھے کا پتہ ہے, بس یا اللہ تعالیٰ جی میں نے ایک سپارہ پڑھا, اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس سے بہتر ہے کہ آپ دس آیتیں پڑھیں لیکن سمجھ کے پڑھیں, اور اگر آپ سمجھ نہیں سکتے ہیں تو الحمدللہ سمجھانے والے موجود ہیں, اب تو ترجمے بھی موجود ہیں آسانی کے ساتھ, لفظ لفظ کا ترجمہ بھی موجود ہے. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ نے فرمایا کہ اگر کافر بھی ہے, مشرک بھی ہے, پناہ مانگتا ہے, پناہ دے دو, اس کو قرآن سننے کا موقع دو, وہ قرآن سنے, وہ تمہاری نمازیں دیکھے, وہ تمہاری عبادت دیکھے, وہ تمہارا اللہ کے آگے رونا دیکھے, گڑ گڑانا دیکھے, عاجزی دیکھے, لازمی بات ہے کہ اس پر اللہ کی تذکیر کا اثر ہو. اچھا, اگر بفرض محال پھر بھی وہ اسلام نہ لائے, فابلغ ہو مامنا, پھر وہ جہاں کہے, چونکہ آپ پناہ دے چکے ہیں, اب آپ پناہ کے بعد قتل نہیں کر سکتے, آپ نے اس کو پناہ دے دی ہے, تو اب اس کو جہاں وہ چاہے, اس کے وطن میں, اس کے گھر میں, اس کے منزل میں, اس کی محفوظ مقام پہ اس کو پہنچا دیا جائے. اس لیے اللہ تعالیٰ کے قوانین جو ہیں وہ کتنے عادلانہ ہیں, منصفانہ ہیں. اللہ فرماتے ہیں کہ دھوکہ تو دشمن سے بھی نہ کریں,
आजकल तो हम समझते हैं ना कि बड़ा आदमी वही है जो ज़्यादा धोखेबाज हो, ज़्यादा फ्रॉड करता हो, ज़्यादा झूठ बोलता। इस्लाम को इन चीज़ों से नफरत। इस्लाम एक उसूल की बात करता है, सच्चाई की बात करता है। इसीलिए आप देखें कि सारे मक्के वाले दुश्मन हैं, लेकिन मेरे मदनी पर कभी ये इल्ज़ाम नहीं लगा सके कि आपने झूठ बोला। यानी ये कहते रहे कि भाई साहिर है, जादूगर है, ये कहते थे कभी कभी कि भाई मजनून है, मक्के में बैठ के बातें करते हैं कि सारी दुनिया में मेरी हुकूमत होगी। ये तो मजनून की बढ़ है ना, दीवाने की बढ़ है ना। मक्के की हुकूमत मिली नहीं है और पूरी दुनिया की हुकूमत का ख्वाब देख रहे हैं। ये कहते थे, कभी कह देते थे भी काहिन है, इनके पास भी जिन आते हैं, गैब की खबरें लाते हैं, लेकिन कोई झूठा नहीं कह सकता। इसलिए मेरे मदनी पाक ने तमाम कुफार मक्का को जबल सफ़ा पे खड़े होकर बुलाया। जब आ गए तो फरमाया कि मक्के वालों ये बताओ, अगर मैं तुम्हें खबर दूं कि इस पहाड़ के पीछे दुश्मन तुम्हारा छुपा हुआ है, मेरी बात मान लोगे? उन्होंने कहा बिल्कुल मान लो। आपने फरमाया क्यों? फरमाया मा जर रबना का इल्ला सादिकन आदिला हदूर। इतनी अरसा ज़िंदगी आपने गुजारी है, हमने आपको हमेशा सच्चा पाया, हमेशा इंसाफ करने वाला पाया है, तो अब आपकी बात क्यों नहीं मानेंगे? तो हज़रत ने कहा अगर इतना मुझे सच्चा मानते हो तो फिर कूलू कलिमतन तुफले होकर कलमा पढ़ लो तो फलाह पा जाओगे। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसलिए यानी अंदाज़ा करें कि दुश्मन है, लेकिन हजूर पर झूठ का इल्ज़ाम नहीं लगा सकते, क्योंकि हुजूर की ज़बान मुबारक से हमेशा सच निकला। इसलिए अल्लाह ने फरमाया कि अगर पनाह मांगता है मुशरिक तो उसको पनाह दे दो, लेकिन फिर भी ईमान न लाए तो जहाँ कहे उसको पहुँचा दिया जाए। फरमाते हैं वक़ाल इब्न अबी नुजैन मुजाहिद भी तफ़सीर हादी आयत काल इंसान याती का लियस्मअ मा तक़ूल व मा उन्ज़िर अलैका फ़हुवा आमिनुन हत्ता यअती का तस्माऊ कलाम हज़रत मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह इस आयत की तफसीर में फरमाती हैं कि अगर कोई बंदा आए और वो सुनना चाहे जो आप कहती हैं और जो अल्लाह ने आपके उतारा है, तो उसको अमान है, वो आए अल्लाह का कलाम सुने, और उसके बाद अगर फिर भी वो इस्लाम न लाए तो उसको उसकी अमन की जगह पर लौटा दिया जाए। मोमन हादा कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युतिल अमान लिमन जाअहु मुस्तरशिदन औ फी रिसालतिन। इसलिए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये आदत मुबारक थी, आप हर उसको अमान देते थे। अगर कोई आपसे पूछने के लिए आता, कोई आपसे इस्तरशाद करने के लिए आता, तो हुज़ूर उसको अमान दे देते, या कोई सफ़ीर बन के आता, पैगाम ले के आता, उसको भी हुज़ूर अमान दे देते। कमा जाओ यम हुदैबिय्यत जमात मिन रुसल मिन कुरैश मिन उरवत बिन सूद व मिकरत बिन हफ्स व सुहैद बिन अम्र व गैरहिम वाहिदन बाद वाहिदन यतरद्ददून फिल कज़ियति बैनहु व बैन अल-मुशरिकीन फरऔ मिन इअज़ामिल मुस्लिमीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मा बहरहुम ومالم يشاهده عند ملك ولا قيصر فرجعوا الى قوم واخبروهم بذلك। इसी तरह हुदैबिया के मौके पर जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा के साथ हरम में दाखिल होने से रोक दिया गया, तो अब मुरासला शुरू हुई कि बाद दरमियान में कोई मसला हल हो जाए। तो काफिरों के बड़े बड़े लोग जो थे, उरवत इब्न मसूद था, मिकरत इब्न हफ्स था, सुहैल इब्न अमर था, ये आते रहे एक के बाद एक, एक के बाद। अगर हजूर चाहते तो वो एक एक को कत्ल कर देते, एक आदमी का मारना कौन सी मुश्किल बात थी, लेकिन वो पैगाम लेने के लिए आ रहे थे, वो कासिद थे, वो सफ़ीर थे। हजूर पाक ने उनको अमान दी और उन्होंने भी देखा कि लोगों के दिल के अंदर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, आपकी अजमत, और ये देख के वो हैरान हो गए कि ऐसा किसी बादशाह की दरबार में किसी बादशाह की भी अजमत नहीं देखी है। कि अगर हजूर वजू फरमाते हैं जो पानी बच जाता है, सहाबा टूट पड़ते हैं, और सहाबा पानी फौरन लेके अपने चेहरों पे मल लेते हैं,
अगर हजूर हुक्म देते हैं तो तमाम सहाबा अपनी गर्दनें झुका देते हैं। जब उन्होंने ये इताअत देखी, ये फरमा बरदारी देखी, तो इसने उनको हैरान कर दिया कि ये तो किसी कैसर बादशाह के सामने भी नहीं है। फरजा कौमार हिदायत अक्सर वापस गए, अपनी कौम को बतलाया कि ये उसके जमात की, उसके साथियों की हुजूर से अकीदत और मोहब्बत है, और यही वजह बनी कि ये चीज़ें जो हैं बाद में उनकी हिदायत का ज़रिया बन गई। और उसके बाद फरमाते हैं हाजा अयदन मा कद रसूलुल्लाह हुसैन कज़ाब ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुसैन मद रसूलुल्लाह قال نعم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لولا ان الرسل لا تقتل لضربت عنقك का। इसी तरह मुसैनबत इब्न अल कज़्ज़ाब का एक आदमी है, कासिद हुज़ूर की खिदमत में आया पैगाम देने के लिए। हजूर पाक ने उससे फरमाया कि अच्छा क्या तुम ये गवाही देते हो कि मुसैलमा रसूल है, पैगंबर है? उसने कहा हाँ मैं मानता हूँ वो अल्लाह का रसूल है। आपने फरमाया कि अगर कास्तों को कत्ल न किया जाता तो मैं तेरी उन गर्दन जो है वो उड़ा देता, कि तुम एक झूठे को नबी बना रहे हो, और किसी को नबी मानना जो है वो तो बिल्कुल इस बात का मुस्तहिक है कि उसको कत्ल कर दिया जाए। तो मुसैलमा तो एक झूठा इंसान है, उसको तुम नबी मान रहे हो, लेकिन तुम कासिद हो, और कासिद को अमान होती है, पना होती है, उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाता। वक़द कैद अल्लाह लहु ज़रब अल-उनुक फ़ी इमारत इब्न मसूद अल-कूफ़ी وكان يقال له ابن النواه ظهر عنه في زمان ابن مسعود انه يشهد لمسيلمة بالرسالة فارسل اليه ابن مسعود وقال له انك الان لست في رسالة وامر به فضربت عنقه لا رحمه الله ولعنه। लेकिन अल्लाह की शान ये है कि इस बंदे की गर्दन जो है उस वक्त उड़ाई गई जब हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद जो है कूफे के अंदर आप अमीर थे, वाली थे, और ये बंदा जो था इसका नाम इब्नुल वाह था। ये हज़रत इब्न मसूद के ज़माने में आया और ये मुसैलमा को रसूल और रबी मानता था। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने उनके पास पैगाम भेजा कि तुम अब कासिद नहीं हो, उस वक्त तुम्हें पनाह दी थी कि तुम कासिद बन के आए थे, लिहाजा हुक्म दिया और उसकी गर्दन जो है वो उड़ा दी गई। वज़रबत उनकहूला लअनहुल्लाह वलगरज़ अन्न मन क़दिम मिन दारिल हर्ब इला दारिल इस्लाम في اداء رساله او تجاره او طلب صلح او محادثه او محادنه او حمل جزيه او نحو ذلك من الاسباب وطلب من الامام او نائبه امانا اوتي امانا ما دام مترددا في دار الاسلام। अब इस आयत मुबारक के बाद यानी खुलासा क्या हुआ, माना क्या हुआ कि अगर कोई बंदा दारुल हर्ब से यानी काफरों के मुल्क से दारुल इस्लाम में आता है, कोई पैगाम लेके आता है या तिजारत के लिए आता है या उसके बाद किसी सुलह के मसले में आता है या जिजिया देने के लिए आता है या इसी तरह किसी और असबाब में आता है, इमाम से या इमाम के नायब से अमान चाहता है, तो उसको अमान दी जाएगी जब तक वो दारुल इस्लाम में रहेगा, उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाया जाएगा। यानी अगर कोई कासिद आया है या कोई ताजिर आया है या किसी पैगाम के लिए, किसी काम के लिए, किसी सुलह के लिए कोई आया है, तो अगर उसने अमान मांगी है तो उसको अमान होगी और वो रहेगा आपके मुल्क में और तिजारत भी कर सकेगा, सब कुछ कर सकेगा। जब अमान उसको मिल चुकी है तो उसके अंदर उसको कत्ल नहीं किया जाएगा। इसीलिए हजूर के ज़माने में रहमत दुआलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में बड़े बड़े वफूद आते थे, नसरानियों के वफूद आते थे, यहूद के वफूद आते थे, कुरैश मक्का के वफद आते थे, लेकिन उनको अमान होती थी। तो अब मुसलमानों के लिए ये कायदा है, कानून है कि अमर तुम्हारे मुल्क में किसी मुल्क का सफ़ीर आता है तो उसको अमान होता है, क्योंकि वो सफ़ीर है, वो कासिद है,
वो पैगंबर है, वो अपने मुल्क की नुमाइंदगी करने वाले थे, उसके साथ कोई ऐसा मामला नहीं किया जाएगा जो उसकी शान के या उसके मकाम के ख़िलाफ़। ये इस्लाम का इंसाफ है और अदल है। उसके बाद फरमाती हैं लेकिन قال العلماء لا يجوز ان يمكن من الاقامه في دار الاسلام سنه। हाँ, बाद उलमा कहते हैं कि उसको इतनी मोहलत न दी जाए कि वो एक साल तक तुम्हारे मुल्क में रह जाए, बस आए काम करे, तिजारत करे, चला जाए, वो डेरा न लगा दे। चार महीने के लिए मोहलत दी जा सकती है, दो महीने के लिए, तीन महीने के लिए। वफ़ी माँ बहन शरीन व नकस इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के भी दो कौल मुबारक। तो मकसद ये है कि पनाह देने के लिए ये मानना नहीं कि वो हमेशा के लिए रह जाए या एक साल तक डेरा लगा ले, दो महीने, तीन महीने, चार महीने अपना काम करे और वापस लौट जाए। यही इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है। असल में इमाम शाफी के दो कौल इसलिए हैं कि एक इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह का कौल है आपके मिस्र में आने से पहले, फिर आप आखिरी उम्र में मिस्र तशरीफ़ लाए और जब मिस्र पहुँचे तो मिस्र में बड़े बड़े कुतुबखाने थे, किताबें थी, मुताला वसी हो गया, मौका मिला, तो फिर आपने पहले फतवे के ख़िलाफ़ फतवा दे दिए। तो इसलिए आपके हमेशा दो कौल जो है वो मशहूर होते हैं, कौल अल-क़दीम और कौल अल-जदीद। मिस्र आने से पहले का कौल जो है वो कदीम है और उसके बाद जो कौल है वो जदीद है। और ये कायदा है कि जो आखिरी कौल होता है ना, फतवा फिर उसी में होता है। क्यों? पहले कौल को तो खुद इमाम साहब ने आप छोड़ दिया है, जब उन्होंने छोड़ दिया है तो अब फतवा उसी कौल पे होगा। इसी तरह मसलन अहादीस मुबारक में एक हुक्म आया है, एक फिर आखिर में हुक्म आया है, जो आखिर वाला हुक्म है वो पहले के लिए नासिक बन जाएगा, फिर उसी पर अमल होगा, चूँकि वो आखिरी हुक्म जो है वो ज़्यादा कामिल और मुकम्मल होता है। كيف يكون للمشركين احد عند الله وعند رسوله الا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم ان الله يحب المتقين يبين تعالى حكمته في البراءة من المشركين ونظرته إياهم أربعة أشهر ثم بعد ذلك الصيف المرف أين السقف فقال تعالى كيف يكون المشركين أحدنا أمانا ويشركون فيما هم فيه وهم مشركون بالله كافرون به ورسوله। अब इस आयत में अल्लाह ने हुक्म दिया कि उनको कैसे बना दी जा सकती है जो काफिर हैं, जो मुशरिक हैं, बस एक मुद्दत तक के लिए उनको पना है और उसके बाद फिर, या वो लोग जिन्होंने तुम्हारे साथ वायदा किया और फिर वायदे पर कायम रहे, वायदे को नहीं तोड़ा, तो तुम भी न तोड़ो उसको, उस वायदे तक पढ़ा दो। वरना हम फ़क्तुल मुशरिकीन है सो यज़ तुम हम, वरना मुशरिकीन का मुकाबला जो है फिर वो तलवार से किया जाएगा। मस्जिद यौम हुदैबिया, हाँ, जैसे हुदैबिया के मौके पर मस्जिद हराम के करीब में मुआहदा हो गया, हम लदीना कफरू व सद्दू को मन मस्जिद हराम, ये वो लोग हैं जिन्होंने कुफर किया और जिन्होंने तुमको अल्लाह के रास्ते से रोका, अल्लाह के हरम से रोका, हालांकि कुर्बानी के जानवर अपने महल पर पहुँचने के लिए तैयार खड़े थे। वमस्तकामू लकुम फस्तकीमू लहुम, मा तमस्सकू बिमा आक़दतुम अलैहि वअक़दतुमूहुम मिन तर्किल हर्ब बैनकुम वबैनहुम अशर सिनीन, जैसे वायदा हो गया था कि 10 साल तक हम एक दूसरे के खिलाफ जंग नहीं करेंगे, अल्लाह ने फरमाया फिर तुम अपने वायदे पे पक्के रहो, हाँ अगर वो वायदा तोड़ेंगे तो फिर हम उनका मुकाबला करेंगे। फस्तकीमू लहुम इन्नल्लाहा वक़द फ़अला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम استمر العقد والحدود وعلم اكرم القاوي سنه 6 ذرا ان قذت قريش الاحد وما له خلفاءهم وهم بنو بكر على خذاذا
آلاف رسول اللہ سے قتلوہم باہم بالحرم ایدن فعند ذالک غزاہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور پاک نے جو معاہدہ کیا اس پہ مسلمان بھی قائم رہے. مکے والوں کے ساتھ 10 سال کا جو معاہدہ تھا 6 ہجری میں یہ معاہدہ ہوا, لیکن قریش نے وہ معاہدہ توڑ ڈالا اور انہوں نے اپنے حلیف بنو بکر کی بنو خزاع کے خلاف مدد کی. بنو خزاع جو تھے وہ حضور کے حلیف تھے اور ان کو قتل کیا, حتیٰ کہ ان کو حرم کے اندر بھی قتل کیا. تو جب حضور پاک کو یہ پتہ چلا فانتظار غزاہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, پھر حضور پاک نے بھی جہاد کا حکم دیا رمضان کے مہینے کے اندر. 8 ہجری کو فتح اللہ علیہ البلد الحرام ومکنہ من نواسیہم وللہ الحمد والمنہ. اللہ تعالیٰ نے حضور کو مکے میں فتح عطا فرما دی, مکہ فتح ہو گیا, کافر قیدی بن گئے, قیدی ہو کے حضور کے سامنے آ کے کھڑے ہوئے. فَأَتْرَكَ مَنْ أَصَبَّ مِنْهُمْ بَعْضَ الْقَهْرِ وَالْغَلْبَةِ عَلَيْهِمْ وَسُمُّوا الطُّلَقَاءَ. جو اسلام لے آئے ان کو بھی حضور نے معاف کر دیا, اور جس نے معافی مانگی ان کو بھی معاف کر دیا. وَقَانُوا قَرِيبًا الْفَيْن تقریباً 2000 تھے. وَمَنِ اسْتَمَرَّ عَلَىٰ كُفْرِهِ وَفَرَّ مِنْ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بِالْأَمَانِ وَالتَّصْرِيفِ فِي الْأَرْضِ أَبْدَىٰ شُرٍّ يَذْهَبُ حَيْثُ شَاءَ. اور جو کفر پہ پکا رہا, جمع رہا, اسلام نہیں لیا, اس کو بھی حضور نے پیغام بھیجا 4 مہینے تمہیں مہلت ہے, 4 مہینے پھر جہاں مرضی آئے چلے جاؤ. امین صفات نبی جہل وغیرہما ثم هداهم الله بازار السلام التام والله المحمود على جميع ما يقدره ويفعله. اللہ کے نبی نے ان کو مہلت دے دی 4 مہینے کی, جیسے اکرمہ تھا وہ بھاگ گیا, اسی طریقے سے صفات بن امیہ تھا. لیکن اللہ کی شان یہ ہے کہ اللہ نے پھر ان کو بھی ہدایت عطا فرمائی اور صحیح معنوں میں مسلمان ہو گئے. اللہ اعلم.